इंडिया के टेम्पल एलिफेंट्स के लिए अब आ रहे हैं एक नेक्स्ट लेवल हेल्थ केयर अपग्रेड के साथ। केरला के गुरुवायूर में टेम्पल एलिफेंट्स के लिए एक एडवांस्ड वेटनरी हॉस्पिटल प्लान हो रहा है। ये जगह ऑलरेडी अपने फेमस एलिफेंट्स कैंप के लिए नोन है, जहां कई एलिफेंट्स रहते हैं। प्रोजेक्ट को मोमेंटम मिला जब अनंत अंबानी ने विजिट किया और वंतारा ने इसे एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया। एम ये है कि एलिफेंट्स को मॉडर्न ट्रीटमेंट, डायग्नोस्टिक्स और बेटर मेडिकल केयर मिल सके। एग्जिस्टिंग केयर स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड इसे और पावरफुल बना सकता है। ये इनिशिएटिव इंडिया को एलिफेंट वेलफेयर में ग्लोबल स्पॉटलाइट में ला सकता है।